अरे बच्चों देखो, इस मिट्टी में ब्लैक कलर का क्या दिखाई दे रहा है। अरे देखो बच्चों, इसके तो दो टायरे हैं। ये क्या चीज हो सकती है, इस मिट्टी के अंदर दबी हुई है। चलो बच्चों, मिट्टी को साइड कर कर इसे निकालते हैं। देखो ये कौन सी चीज हो सकती है। ये देखो बच्चों, ये तो एक प्यारी सी थार कार है। पर ये क्या बच्चों, इसके तो आगे के टायर ही नहीं है। ये देखो बच्चों, इसके तो दो ही टायर हैं। चलो बच्चों, अपने मिनी ट्रैक्टर को लेकर आते हैं हम। चलो ड्राइवर, आगे चलो। आगे चलकर हमें इस थार गाड़ी को लेकर चलना है। देखो बच्चों, अब इस थार गाड़ी को अपनी टोली पे रख लेते हैं हम। अब चलेंगे इसके टायरें ढूंढने। चलो ड्राइवर, आगे चलो। आगे चलकर हम इनके टायर ढूंढते हैं। न जाने इनके टायर कहाँ हो गए। चलते रहो ड्राइवर। अरे रुको रुको ड्राइवर रुको। ये देखो बच्चों, यहाँ पर मिट्टी में तो ढेर सारी गाड़ियाँ हैं। देखो बच्चों, यहाँ पर तो टायर भी दिखाई दे रहे हैं। चलो देखते हैं। देखो बच्चों, ये कौन सी गाड़ी हो सकती है। इतनी छोटी, हम निकाल कर देखते हैं। ये तो मिट्टी के अंदर दबी हुई थी बच्चों। ये देखो, ये तो प्यारी सी जेसीबी गाड़ी है। इतनी छोटी सी जेसीबी कितनी प्यारी लग रही है। चलो इसे हम साइड में लगा देते हैं। अरे ये क्या बच्चों, ये देखो यहाँ पे तो टायरें रखी हैं। कहीं हमारे थार कार की टायरें तो नहीं बच्चों। ये देखो, नहीं बच्चों, ये टायरें तो बहुत बड़े हैं। ये हमारे थार कार की टायर तो नहीं है। तब इसकी कौन सी गाड़ी की टायर हो सकती है। इसे हम निकाल कर देते हैं। ये कौन सी गाड़ी है। देखो मिनी ट्रैक्टर। अरे ये क्या बच्चों, मिनी ट्रैक्टर के तो टायर ही नहीं है। ये देखो, ये टायर शायद इस मिनी ट्रैक्टर के हो सकते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो मिनी ट्रैक्टर के टायर जैसे लग रहे हैं। चलो बच्चों, इस मिनी ट्रैक्टर की टायर हम अटैच करते हैं। देखो बच्चों, ये हमारा मिनी ट्रैक्टर की टायरें थी। हमें लगा हमारे थार कार की टायर होगी। देखो बच्चों, अब हम दूसरा टायर भी अटैच कर देते हैं। ये देखो, हमने दूसरा टायर भी अटैच कर दिया। मिनी ट्रैक्टर तो तैयार हो गया बच्चों। ये देखो, अब हम ये देखते हैं। ये चंपी ट्रैक्टर तो उल्टा पड़ा हुआ है बच्चों। चलो इसे भी हम निकालते हैं मिट्टी से। अरे ये क्या बच्चों, इसके भी तो आगे के टायर नहीं है। ये टायर तो चंपी ट्रैक्टर के ही लग रहे हैं। चलो इसे हम इसमें अटैच करते हैं बच्चों। ये देखो, हमने एचएमपी ट्रैक्टर की टायरें अटैच कर दी। ये हमारे एचएमपी ट्रैक्टर की टायरें थी। देखो एचएमपी ट्रैक्टर तो तैयार हो गया बच्चों। कितना अच्छा लग रहा है। अरे बच्चों, मिट्टी के अंदर अभी हमें एक और गाड़ी दिखाई दे रही। देखो ये गाड़ी कितनी प्यारी है। ये भी एक जो छोटी सी जेसीबी गाड़ी थी। देखो इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर तो हमारे थार कार की टायरें नहीं मिली बच्चों। चलो ड्राइवर, आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर, आगे चलो। आगे चलकर हम ढूंढते हैं अपनी थार कार। आगे चलकर अपनी थार कार की पहिए ढूंढते हैं। न जाने कहाँ मिलेगी हमें। रुको रुको ड्राइवर रुको। ये देखो बच्चों, यहाँ पे तो टायरें दिखाई दे रहे हैं। देखो, कहीं हमारे थार कार की टायरें तो नहीं। देखो बच्चों, इसे हम निकाल कर देखते हैं। ये मिट्टी के अंदर दबी हुई थी। अरे बच्चों, ये तो एक फार्म ट्रैक्टर है। इसे हम साइड में रख देते हैं। और ये देखो बच्चों, यहाँ पे तो दो टायरें हैं। कहीं थार कार के टायरें तो नहीं। चलो हम इसमें देखते हैं। ये देखो बच्चों, नहीं, ये तो येलो कलर का टायर है। हमारे थार कार की टायर तो ब्लैक है। ये नहीं है बच्चों। इसे हम नीचे रख देते हैं और देखते हैं। देखो मिट्टी के अंदर ये कौन सी गाड़ी है बच्चों। अरे ये तो सुपर फास्ट बाइक है। कितनी सुंदर बाइक है बच्चों। इसे भी साइड में रख। अब इस टायर को हम लेकर चलते हैं। ना जाने कौन सी गाड़ी का टायर है। इसे अपने साथ लेकर चलेंगे। इसके टायर भी अटैच करना होगा इसकी गाड़ी ढूंढ कर। चलो ड्राइवर, चलकर हम इसके साथ में गाड़ी भी ढूंढते हैं। किस गाड़ी की टायरें हो सकती हैं बच्चों। रुको रुको ड्राइवर रुको। ये देखो बच्चों, यहाँ पे तो ढेर सारी गाड़ियाँ दिखाई दे रही है। देखो बच्चों, कितनी सुंदर सुंदर गाड़ियाँ हैं। यहाँ पे देखो मिट्टी के अंदर ये जेसीबी दबी हुई है। इसे हम निकालते हैं बच्चों। देखो मिट्टी को साइड करते हैं। ये देखो, अरे ये क्या बच्चों, इसके तो टायर ही नहीं है। ना आगे के ना पीछे के। इसके तो दो ही टायर है बच्चों। कहीं वो टायर ये जेसीबी के तो नहीं। चलो अपनी टोली से उसे हम उतार कर देखते हैं। देखो बच्चों,
ये तो येलो कलर का टायर जेसीबी का ही लग रहा है। हाँ बच्चों, ये जेसीबी का ही टायर है। इसे हम अटैच कर देते हैं। देखो बच्चों, अब हम दूसरा टायर भी अटैच कर देते हैं। ये देखो जेसीबी तैयार हो गई, कितनी सुंदर लग रही है बच्चों। इसे हम साइड में रख देते हैं। अब ये कौन सी गाड़ी है जो मिट्टी के अंदर दबी हुई थी, इसे भी निकाल लेते हैं। अरे ये तो एक प्यारी सी बस है बच्चों। ये देखो मिनी ट्रैक्टर, चंपी ट्रैक्टर की टोली पे प्यारी प्यारी गाड़ियाँ रखी है। कितनी सुंदर गाड़ियाँ। अरे ये क्या बच्चों, इस पे तो हमारे थार कार के टायरें जैसे लग रही है। चलो इसे मिलाते हैं। हाँ बच्चों, ये तो थार कार की टायर ही है। ये देखो, इसे भी हम साइड में रख देते हैं। देखते हैं चंपी ट्रैक्टर की गाड़ी पे भी कितनी सुंदर जेसीबी रखी है। अरे बच्चों, इनकी टोली पे भी देखो एक टायर रखा है। ये भी हमारे थार कार जैसे टायरें हैं। ये देखो, अपनी टोली से उतार कर थार कार की टायरें हम अटैच करते हैं बच्चों। ये देखो, ये तो हमारे थार कार की टायरें हैं। इसे हम अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने पहला टायर अटैच कर दिया। अब दूसरा टायर भी अटैच कर देते हैं। देखो बच्चों, हमारी थार कार तैयार हो गई। कितनी सुंदर लगने लगी हमारी थार कार। इसे हम साइड में रख देते हैं। अब आगे देखो बच्चों, इतने सारे मिनी ट्रैक्टर और हमें ढेर सारी गाड़ियाँ मिली। चलो ड्राइवर, आगे चलो। आगे हम चलते हैं। बाय बाय बच्चों।